الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما. آج کی تراویح میں 17واں جز پڑھا گیا، جو دو مکمل سورتوں پر مشتمل ہے، ایک ہے سورۃ الانبیاء اور دوسری ہے سورۃ الحج. درس کے لیے میں نے سورۃ الانبیاء کی دو آیتوں کا انتخاب کیا ہے. سورۃ الانبیاء میں اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء و رسول علیہم الصلاۃ والسلام کے حوالے سے بہت سارے مضامین بیان کیے ہیں کہ اس دنیا میں اللہ کے جتنے نبی آئے، پیغمبر آئے، ان کی دعوت کیا تھی، ان کا پیغام کیا تھا، انہوں نے بندوں کو کس چیز کی طرف بلایا. پھر ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ پیغمبروں کی زندگیوں سے تعلق رکھنے والی آزمائشوں کا تذکرہ فرمایا کہ اللہ نے اپنے بعض مخصوص پیغمبروں کو بعض آزمائشوں سے گزارا. بڑے بڑے امتحانات، بڑی بڑی آزمائشیں پیغمبروں کی زندگیوں میں آئیں، اور کیسے وہ ان آزمائشوں سے باہر نکلے. اس کے ساتھ ساتھ کچھ ایسے پیغمبروں کا بھی اللہ نے اس میں تذکرہ کیا ہے جن پر اللہ تعالیٰ کے انعامات کی بارش ہوئی، جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے خاص فضل و کرم سے نوازا، نعمتوں سے نوازا، اور انہوں نے ان نعمتوں کو پانے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی شکر گزاری کی. یہ سارے مضامین سورہ انبیاء کے اندر موجود ہیں. اس ضمن میں اللہ تعالیٰ نے خاص طور پر حضرت داؤد اور سلیمان علیہ السلام کا تذکرہ فرمایا سورۃ الانبیاء میں. یہ دو پیغمبروں کی بڑی خصوصیات ہیں، یہ باپ بیٹے ہیں. داؤد علیہ السلام باپ ہیں اور سلیمان علیہ السلام ان کے بیٹے ہیں. ان دونوں کو اللہ نے بڑی نعمتوں سے نوازا. ایوب علیہ السلام اگر صبر کا نمونہ تھے تو داؤد اور سلیمان علیہ السلام شکر گزاری کا نمونہ تھے. ایوب علیہ السلام کی زندگی اگر آزمائشوں سے عبارت تھی تو داؤد اور سلیمان علیہ السلام کی زندگی اللہ کی نعمتوں کو پانے کے بعد لمحہ لمحہ شکر گزاری سے عبارت تھی. اللہ نے وہ ساری تفصیلات ذکر کی ہیں، لیکن ایک خاص واقعے کی طرف اللہ نے اشارہ کیا ہے. میں نے اسی آیت کا انتخاب کیا ہے جو حضرت داؤد اور سلیمان علیہ السلام کی زندگی سے تعلق رکھتا ہے. اللہ نے کہا وداؤد و سلیمان، یاد کرو داؤد اور سلیمان کو، اذ یحکمان فی الحرث، جبکہ وہ ایک کھیت کے سلسلے میں فیصلہ کر رہے تھے. اذ نفشت فیہ غنم القوم، ہوا یہ تھا کہ قوم کی بکریاں کھیت میں چر چک گئی تھیں. وکنا لحکمہم شاہدین، اور جس وقت داؤد اور سلیمان علیہ السلام فیصلہ کر رہے تھے، اللہ کہتا ہے کہ ہم بھی دیکھ رہے تھے، سب کچھ ہم بھی حاضر تھے. ففہمناہا سلیمان، اس معاملے کی فہم، اس معاملے کی سمجھ ہم نے سلیمان کو دے دی. وکلنا آتینا حکما وعلما، اور داؤد اور سلیمان دونوں میں سے ہر ایک کو ہم نے سمجھداری، حکمت، سمجھ بوجھ عطا کر رکھی تھی. مفسرین لکھتے ہیں کہ ان آیتوں میں اصل میں ایک واقعے کی طرف اشارہ ہے. واقعہ کیا ہے؟ حضرت داؤد اور سلیمان علیہ السلام کی خصوصیت یہ تھی کہ اللہ نے ان دونوں کو نبوت کے ساتھ ساتھ حکومت عطا کی تھی. ہر نبی کو حکومت نہیں ملی، بعض پیغمبر ہیں جنہیں نبوت کے ساتھ حکومت بھی ملی، وہ نبی بھی تھے، وہ خلیفہ بھی تھے. حضرت داؤد علیہ السلام بھی خلیفہ تھے، حضرت سلیمان علیہ السلام بھی ان کے بعد خلیفہ تھے.
अब खलीफा होने की हैसियत से रोजीना थोड़ी देर के लिए चंद घंटों के लिए लोगों के कजिए चुकाने के लिए, लोगों के मामलात में फैसला करने के लिए बैठा करते थे। दाऊद अलैहिस्सलाम भी, सुलेमान अलैहिस्सलाम भी। हुआ ये कि एक मामला आया हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास, शिकायत आई। शिकायत ये, एक किसान आया, उसने शिकायत की कि अल्लाह के पैगंबर, देखिए ये फलां साहब, इन साहब की बकरियां रात के वक्त में मेरे बगीचे में दाखिल हुई, मेरे खेत में दाखिल हुई और सारे बगीचे को चर कर सारी फसल तबाह करके रख दी। रात में बकरियों को बांध के रखना मालिक की जिम्मेदारी होती है, रात में बकरियों को आजाद छोड़ दिया। अब इस किसान के खेत में घुसकर सारी फसल तबाह कर डाली, सारा बगीचा तबाह कर डाला। मुझे मेरा हक दिलवाइए इस शख्स से, बकरियों का जो मालिक है उससे ऐ अल्लाह के नबी मेरा हक दिलवाइए। दाऊद अलैहिस्सलाम ने क्या फैसला किया जानते हैं? बकरी वाले को बुलाया, कहा कि इधर आ। कहा कि तुमने गलती की, रात के वक्त बकरियों को बांध के रखना चाहिए, तुमने खुला और आजाद छोड़ा, नतीजे में इसकी फसलें तबाह हुई। अब उसका बदला यह है, वो सारी बकरियां इसके हवाले कर दो और जाते रहो। ये फैसला किया दाऊद अलैहिस्सलाम, सारी बकरियां खेत वाले को दे दो उस नुकसान के बदले में और तुम यहां से निकलो बस। मजलिस में सुलेमान अलैहिस्सलाम भी मौजूद थे, जो बेटे हैं, ये और बात है, वो भी नबी हैं। सुलेमान अलैहिस्सलाम को लगा कि ये फैसला बहुत ज्यादा बेहतर नहीं है। उन्होंने अपने बाप से इख्तिलाफ किया, अपने बाप दाऊद अलैहिस्सलाम से इख्तिलाफ किया। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने ये फैसला दिया कि अब्बा जान, मेरे नजदीक इस कजिए का फैसला यूं होना चाहिए कि खेत वाला अपना खेत बकरी वाले के हवाले करे, बकरी वाला अपनी बकरियां खेत वाले के हवाले करे। ये जो बकरियों का मालिक है वो खेत में मेहनत करे, फिर से फसल बोए, बीज लगाए, फसल बोए, मेहनत करना। कौन? बकरियों का मालिक खेत में मेहनत करेगा, यहां तक के खेत पुरानी हालत पे आ जाए, जैसे फसल खड़ी थी वहां तक आ जाए, तब तक ये खेत वाला इसकी बकरियों से फायदा उठाता रहे, उनका दूध पीता रहे। जब फसल तैयार हो जाएगी तो बकरी वाला खेत वापस करे, अपनी बकरियां वापस ले ले। समझ गए फैसला सुलेमान अलैहिस्सलाम का? हाँ, दाऊद अलैहिस्सलाम के फैसले में क्या था? एक शख्स पूरी तरह महरूम हो रहा था। कौन? बकरी वाला। पूरी तरह महरूम हो रहा था, इसके नुकसान की तलाफी तो हो रही थी, तदारुक तो हो रहा था, लेकिन बेचारा बकरी वाला पूरी तरह महरूम हो रहा था। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने ऐसा फैसला किया, दोनों में से कोई महरूम नहीं, उसको जो नुकसान हुआ उसकी तलाफी भी हो रही है और बेचारे की बकरियां भी उसे वापस मिल रही हैं। कहा तुम बकरियां खेत वाले को दे दो, वो तुम्हारी बकरियों से फायदा उठाता रहेगा, दूध पीता रहेगा, और उसका खेत लेके फिर से रेडी करो, तुम उसे तैयार करो, हल जोतो, जब फसल तैयार हो जाएगी तो खेत वापस कर दो, बकरियां ले लो। ये फैसला सुलेमान अलैहिस्सलाम का था। आसमान से आने वाली वही ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के फैसले की तायीद की। अल्लाहु अकबर। बेटे के फैसले की तायीद की, कहा कि यह फैसला ज्यादा सही है, इसलिए कि इसमें उसके नुकसान की भरपाई भी हो रही है और दोनों में से कोई महरूम भी नहीं हो रहा है। इसलिए अल्लाह ने कहा फहमना सुलेमान, इस मामले की फहम हमने सुलेमान को दे दी, इस कजिए की फहम हमने सुलेमान को दे दी। हमारी दी हुई फहम के मुताबिक सुलेमान ने फैसला किया। इसलिए बाज़े सलफ ने इस आयत के बारे में फरमाया लौला हाज़िहिल आया लहलकल कुज़ा,
ये आयत ना होती तो जज हजरात हलाक हो जाते, ये फैसला ना जज बन के फैसला कर रहे थे। ये आयत बताती है कि अल्लाह, देखो वो भी पैगंबर, ये भी पैगंबर, हाँ एक पैगंबर के फैसले की वही ने ताईद की, कहा कि ये ज्यादा बेहतर है। तो इससे एक मसला ये समझ में आता है, अल्लाह ताला ने हर एक के समझने का एक अलग अंदाज रखा है, हर एक की सोच अलग, हर एक की समझ का एक मेयार अलग, यहीं से मसाइल में इख्तलाफ पैदा होता है, नुक्ते नजर बदलते हैं। एक आलिम एक फतवा देता है, दूसरा आलिम दूसरा फतवा देता है, शरीयत क्या कहती मालूम, अगर दोनों इखलास के साथ, इखलास के साथ अल्लाह का हुक्म जानने की कोशिश कर रहे थे, प्यारे नबी की सुन्नत को जानने की कोशिश कर रहे थे, और दोनों का नतीजा अलग निकला, तो दोनों अल्लाह के पास अजर और सवाब से नवाजे जाएंगे। चुनांचे एक हदीस में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा हकम अल हाकिम फश्तहत फअसाब फलहू अजरान व इज़ा हकम फश्तहत फअख्ता फलहू अजर, कि जब हाकिम किसी मसले में इज्तिहाद करता है, मसला जानने की कोशिश करता है और सही डिसीशन लेता है, सही मसले तक पहुंचता है, उसको डबल अजर व सवाब मिलेगा, और अगर उससे गलती हो गई तो उसको एक अजर व सवाब मिलेगा। इसको समझने के लिए प्यारे नबी के जमाने में एक वाकया हुआ, उसकी रोशनी में समझिए। दो सहाबी सफर में थे, सफर में निकले, नमाज का वक्त आ गया और पानी नहीं है। दोनों ने क्या किया, पानी नहीं है तो तयम्मुम करना है, तयम्मुम कर लिया, तयम्मुम करके नमाज पढ़ ली। हुआ यह कि नमाज का टाइम अभी बाकी है कि दोनों को पानी मिल गया, तयम्मुम करके नमाज पढ़ी थी, नमाज का टाइम बाकी रहते हुए पानी मिल गया। एक सहाबी ने कहा, देखो पानी नहीं मिलने की वजह से तयम्मुम करके नमाज पढ़े थे, अभी नमाज का टाइम रहते हुए पानी मिल गया है, मैं वजू करके फिर नमाज दोहराऊंगा। दूसरे सहाबी ने कहा कि नहीं मुझे नमाज दोहराने की जरूरत नहीं समझता मैं, नमाज पढ़ने के टाइम पे पानी नहीं था हमारे पास, तयम्मुम कर लिए, नमाज पढ़ ली, नमाज हो गई, मैं नमाज नहीं दोहराऊंगा। दोनों प्यारे नबी के, तो एक ने वजू करके नमाज दोहराई और एक ने नमाज नहीं दोहराई। दोनों प्यारे नबी की खिदमत में पहुंचे तो जिन सहाबी ने नमाज नहीं दोहराई थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा, तुमने सही किया, असबत सुन्न, तुमने सुन्नत के मुताबिक किया, नमाज दोहराने की जरूरत नहीं थी। और जिन सहाबी ने इश्तिहाद करके नमाज दोहराई थी, उनसे कहा, लकल अजरु मर्रतैन, जाओ दो बार पढ़ लिए, दो बार सवाब मिल जाएगा तुमको, दो बार सवाब मिल जाएगा। उनके इश्तिहाद की कदर की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तुम हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम, सुलेमान अलैहिस्सलाम, दोनों के पास आसमान से वही आती है और वहीं आने के बावजूद दोनों के फैसलों में दोनों के नुक्ते नजर बदल सकते हैं, तो जो दूसरे अहले इल्म हैं उनके नुक्ते नजर में इख्तिलाफ हो सकता है। इसीलिए आप देखेंगे एक मसला है, सल्फी उलमा खुद उसमें इख्तिलाफ करेंगे, वो इख्तिलाफ नागुजीर चीज है, नुक्ते नजर के इख्तिलाफ होता ही है। और दूसरी बड़ी बात, दूसरा बड़ा सबक, दूसरा बड़ा दर्स जो इस वाकये से मालूम होता है, वो क्या है, इल्म एक ऐसी चीज है, इल्म एक ऐसी चीज है कि बसा औकात, देखो दाऊद अलैहिस्सलाम बाप, सुलेमान अलैहिस्सलाम बेटे, सुलेमान अलैहिस्सलाम के फैसले की ताईद आसमान से आने वाली वही कर रही है। इससे पता चलता है कि इल्म के सिलसिले में बसा औकात छोटे लोगों को वो बात मालूम हो जाती है जो बड़े लोगों को मालूम नहीं रहती, ये इल्म है। ये छोटे आलिम को कभी कभार ऐसा मसला मालूम रहेगा जो बसा औकात बड़े आलिम को नहीं मालूम, ये इल्म है। ये वफ़ौ का कुल इल्म आलिम, शागिर्द को वो मसला मालूम रहेगा जो मसला के उस्ताद को नहीं मालूम है, ये इल्म है। ये लिहाजा जो शागिर्द, जो छोटा इल्म रखता है अपने उस्ताद से ज्यादा, उसे मगरूर नहीं होना चाहिए। और जो बड़ा, जो देख रहा है कि मेरे से छोटा, मेरे से ज्यादा जान रहा है, उसे छोटे से हसद नहीं करना चाहिए,
मसाइल यही पैदा होते हैं जब छोटा जो जानने वाला है वो मगरूर हो जाए और बड़ा उससे जलने लगे, हसद करने लगे। मसाइल प्रॉब्लम्स यहीं से शुरू होते हैं। ये इल्म है रब्बुल आलमीन जिसको दे दे और जितना दे दे ये उसकी दौलत है, ये उसका इनाम है, ये इसका इकराम है। वो जिसे नवाजना चाहे नवाज दे। हजरत दाऊद अलैहि सलाम सुलेमान अलैहि सलाम के फैसले की ताईद आसमान से आने वाली वही ने की तो दाऊद अलैहि सलाम जले नहीं, हसद नहीं, वो तो खुश हुए कि अल्लाह ने मेरे बच्चे को ऐसी फहम अता की है, मेरे बेटे को ऐसी समझ अता की है कि उसने मेरे फैसले से अच्छा फैसला दिया, मेरे जजमेंट से बेहतर जजमेंट उन्होंने दिया। ताईद, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम खुश हुए। तो बहरहाल अंबिया और रसूल अलैहिस्सलाम के वो वाकियात जो सूरतुल अंबिया में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिक्र किए हैं, बड़ी इबरतें हैं, बड़े असबाक हैं इनके अंदर, इनसे सबक हासिल करने की ज़रूरत है। रब्बुल आलमीन हम सबको, आप सबको कुरान मजीद की तालीमात को कमा हक़्क़हू गहराई के साथ समझने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।